2, 3. लेट हो गया यार आज तो। सेकंड राइड आलस दिखाया तूने शरद आज। पहुंच चुके हैं सब मीटिंग पॉइंट पे। क्या यार अगर आपको जानना हो कि ये चल रहा है, हाँ, इफ़ यू वांट टू नो मोर अबाउट कि क्यों बाइक को इतनी देर स्टार्ट रखना चाहिए, आई बटन पे एक वीडियो है, आप देख लो, मे बी आपको हेल्प करेगी। मैं तो लेट हो गया यार राइड के लिए। 8:15 was the time to meet at Ambience Mall. It's 8:25. Already 10 minutes late I am. Shit man. थोड़ा ज़्यादा वार्म अप भी नहीं हुई गाड़ी ज़्यादा। चौक तो दे दी थी, टाइम नहीं था इसलिए निकालनी पड़ी। बट इट्स नॉट गुड एक्चुअली। So today's ride, I'm riding with Tag, the Avenger group. So we are riding towards the Freebird Cafe in Gurgaon, Faridabad Road, I think. So the purpose of this ride is it's for the launch of new Avengers. So as you know, 2 नए मॉडल आए हैं Avenger के। थोड़ी ठंड लग रही है, सॉरी अगर थोड़ा सा आई एम मिसिंग एनी वर्ड्स। तो आई एम हम्पिंग मोड, सारे स्पीड ब्रेकर पे मैं कूद रहा हूँ बस। सो ब्रीफिंग इज़ डन। सो अब हम निकल रहे हैं यहाँ से। सो 1 रो सिंगल रो मेंटेन करनी है और थोड़ा बहुत आई थिंक मोटो ब्लॉगर्स को अलग से वी कैन राइड सेपरेटली ऑल्सो टू गेट गुड शॉट्स, ठीक है।
सो न्यू एक्सपीरियंस है, ऑसम है अभी तक तो, बाकी तो आगे पता चलेगा। चलो लेट्स राइड। सो एक बार लाइन अप दिखा देता हूँ आपको। तो वी आर राइडिंग इन सिंगल, अराउंड आई थिंक 40 बाइक्स टाइप्स होंगे कुछ, थोड़ा आगे से आई थिंक। सो हम चल दिए। So it's always good to ride with a group, but थोड़ा limitation होता है। So if you can handle that much of limitation, तो you should go for a group ride. ऐसे क्या हो गया? So this is my second ride. First ride I did the ride with the BSC. It was a ride for VR1 ride. It was a cause for a cause actually. So अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आई बटन पे ऊपर डाली, आप वो वाले देख लो। So the camera is working. I need to get back to them and I don't know the way. How can I do that now? I don't know the way, bro. So Google आंटी बचाइए वो हमें। I think I have to go straight. So I need to walk up. I think I found them at last somewhere. I think so. So she is leading the ride. We do have a dominer. We have 2 dominers in the So we reached our destination. It's Freebird Cafe Freebird Baliawash. So पार्किंग स्पेस पीछे अंदर भी है। बाइक्स तो हमने लगा ली सबने यहाँ पे, बाहर भी स्पेस थी, बाहर फिल हो गया तो कभी अंदर साइड में पार्किंग है इसमें। सो इट्स कैफ़े फ्रीबर्ड। सो आज करना पड़ा जो अच्छा नहीं लगता, हेलमेट को लॉक पे लगाना पड़ा, बट क्या करें, कोई और ऑप्शन नहीं था अपने पास। सो यहाँ पे सुट्टा ब्रेक चल रहा है आई थिंक। सो ये पार्किंग है यहाँ पे साइड पे। सो इसकी एक एंट्री यहाँ पे भी है, कैफ़े फ्रीबर्ड गुड़गांव। पार्किंग स्पेस है। सो कैफ़े फ्रीबर्ड, लेकिन सब लोग अंदर चले गए तो हम भी चलते हैं। हाय, क्या नाम है आपका? शरद।
नगर कौन से चैनल है आप? हे आई एम शरद। अभी स्टार्ट किया नहीं है? हाँ बहुत नहीं है, कितने हो गए? आई थिंक 250 है ऐसे कुछ, 230 240 के। अभी भी स्टार्ट किया। सो ये इसका बाहर का सिटिंग एरिया बनाया हुआ है। पीपल हैव केप्ट देयर हेलमेट हियर, मैं तो बाहर ही लगा के आ गया लोग को। ब्रेकफास्ट। सो आज के वीआईपी गेस्ट तो वही 2 बाइक्स हैं जिसके लिए हमें आए हैं। सो दैट्स द क्रूज, न्यू क्रूज एंड दैट्स न्यू स्ट्रीट। बहुत ढीला ढीला सा है। कुछ हो ही नहीं रहा ऐसा लग रहा। सबने एक्चुअली बाइक ना देख रखी है ना, तो इतना एक्साइटमेंट किसी को भी नहीं है। फीडबैक एंड रेफरल फॉर्म। ये हटा लेते, देखी तो ये यार, नहीं अभी देखी तो ये। सो ऑल आर वेटिंग फॉर द रिवीलिंग ऑफ दिस ब्यूटी, दीज ब्यूटीज एक्चुअली। कैसा लग रहा है आपको? चलो यार, आप लोगों के लिए मैं पहली बार दिखा देता हूँ, ठीक है? स्पेशली फॉर माई सब्सक्राइबर्स। हाँ, यू कैन सी इनसाइड। इतना तो करना ही पड़ेगा। आप लोग उधर मुंह कर लो, मैं दिखा देता हूँ इन लोगों को क्या सीन है। मैम कुछ बताना चाह रही हैं आप सबको? अभी लॉन्च होने वाला है तो फटाफट से करिए। ओके ओके, थैंक यू। क्या भाई, बहुत धूप हो रही है। क्या ये भाई किसी से छुपना चाहते हैं? So we do have a terrace over here. तो ऊपर देख के आते हैं क्या है। So ऊपर भी सीटिंग एरिया बनाया हुआ है बेसिकली उन्होंने। अगर आज तो बहुत गर्मी है, आई थिंक इन द इवनिंग और सो यू कैन सिट ओवर हियर ऑल्सो। भाई हिल रहा है तो नीचे। तो मैं नीचे डाल दूंगा। थैंक यू फॉर कमिंग। ठीक है, हिंदी इंग्लिश आ रहा है ना सबको समझ? नहीं आ रहा तो बोलो। ये वाली नहीं आ रही। देसी हिंदी चलेगी। भाई और कोई भाषा की रिक्वेस्ट वो भी बोल दो। भाई भी आता है थोड़ा थोड़ा। आप लोगों को पता है जैसे हमारा न्यू एवेंजर लॉन्च हुई है, ठीक है? अभी हुई थी ना 3-4 दिन पहले। कौन बोला? हाथ उठा लो। हाँ, तो ये हमारा मतलब एक राइड लॉन्च हमने मतलब ऑर्गेनाइज किया था। तो मुक्ता मैम, शिखा मैम और अंकिता मैम, ये तीनों अभी अनवील करेंगी एवेंजर और क्रूज जो नई आई है। 1 2 3। अगर आप देखना चाहते हो आके देख सकते हो, ठीक है? यहाँ पे सारे फोटोग्राफर्स और हमारे ब्लॉगर्स काम पे लगे हुए हैं। तो बाइक नहीं देखनी आप लोगों को? थोड़ा सा हो जाएगा यार। ये देखो कितनी भीड़ हो रही है। बाइक, पहले तो बाइक के बारे में बता देता हूँ। ये स्ट्रीट है और क्रूज है, ठीक है? इसमें जो कॉस्मेटिक चेंजेस हुए हैं, हेडलैम्प्स इसके चेंजेस हुए हैं, ठीक है? मीटर इसका पूरा चेंज है, बैक टेल लैंप दोनों बाइक की चेंज है, और इसका जो ग्राफिक्स है, जो एवेंजर का मतलब लोगो हो गया, प्लस आपका टैंक का जो मतलब पेंट है और सारा कुछ है, ये पूरा चेंजेस है। दोनों बाइक 2 कलर में आती है, व्हाइट एंड ब्लैक,
ठीक है। पावर सारा मतलब इंटरनली सारा कुछ सेम है, कोई फर्क नहीं है दोनों में। जैसे कि आप देख सकते हैं वाइट आ गया ना नया कलर। हाँ जी। नॉर्मली जब हम स्टार्ट करते हैं बाइक, यहाँ पे स्ट्रीट 220 मीटर पे लिखा आएगा। ओके, ये पूरा डिजिटल है, ठीक है। ये न्यूट्रल इंडिकेशन, बैटरी सारा कुछ है, एलईडी लाइट्स के साथ है, ठीक है। इसमें ऑन ऑफ का ऑप्शन है, जो सबसे बड़ा इशू था कस्टमर्स के साथ कि हाँ ऑन ऑफ का ऑप्शन नहीं है, वो चीज़ आप इसमें दे दिया गया है। सेम सारा कुछ एवेंजर क्रूज 220 में भी सेम है, उसमें भी ऑप्शन है। इसमें जब स्टार्ट करती है साइड के एलईडी डीआरएल दिए हुए हैं। स्टार्ट करने के बाद आप चेंज कर सकते हैं इसका मोड। लाइट चलाना, लाइट आप चेंज कर सकते हैं, वो एलईडी डिम हो जाएगी और नॉर्मल बल्ब एक जलेगा, ठीक है। और सारा कुछ सेम है, विंडशील्ड इसके चेंजेस हैं, ठीक है। ये रही आपकी नई बाइक। ऑन रोड प्राइस जो इसका है, डेली रजिस्ट्रेशन जो नॉर्मल है 1,06,800, दोनों सेम प्राइस है, कोई चेंजेस नहीं है प्राइस में। तो आज कुछ है, आज किसी का बर्थडे है, तो हमारे वैभव भाई का है। यू कैन सी द क्रूज इज इधर, सीट खाली पड़ी हुई है, क्रूज में इतने लोग बैठे हुए हैं। पीपल लाइकिंग मोर क्रूज में। So you can see all the vloggers, YouTubers are here. So they are making their video, taking the shots of bike actually. हेलो गाइस, कैसे हो?